तो दोस्तों कुछ ज़्यादा कुछ खास है नहीं। मैं आज आपको कैसे अपनी गाड़ी की वॉशिंग करता हूँ वो आपको दिखाऊंगा। तो आप देखते हैं ये मेरी गाड़ी का क्लीनिंग का वीडियो। और कुछ तो ये है मेरी गाड़ी। मैं करूँगा इसको वॉशिंग अच्छे से। ये लगा हुआ कुछ वॉशिंग करने का कंप्रेसर। तो करते हैं इसकी वॉशिंग। आपको दिखाते हैं वॉशिंग कैसे होती है इसमें। और ये रहा कंप्रेसर जिससे कि मैं इसमें इसको लगाऊंगा और इसके पाइप को डालूंगा इसमें से। बुलेट हटे बेटा, हट जा। तो ये है इसमें टैंकर पानी से फुल भरा हुआ। तो इसमें डालूंगा मैं ये पाइप। ये पाइप ये मैंने डाल दिया इसके अंदर। खींचेगा पानी। इसके लगा देता हूँ ढक्कन ताकि इसमें से और पानी नहीं आए कुएं से। ये लगा दिया मैंने ढक्कन।
तूने किया माता जी ने किया तो राजी जी किए तो दोस्तों वीडियो में कुछ खास नहीं था, तो आप वीडियो को अच्छा लगे तो थोड़ा सा लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। थैंक यू एंड राम राम। ओके।